सो वेलकम बैक टू द ब्लॉग गाइस और सभी को हैप्पी दिवाली। भाई वो सब ठीक है, गाड़ी मेरी कौन घुमा रही है ऐसे यहाँ पे। तो आज का सीन ये है कि भाई जा रहे आज अपन अपनी औरोरा का एग्जॉस्ट निकलवाने। बस निकलवाने ही जा रहे हैं, दूसरी नहीं लगाएंगे दिवाली के लिए। बस आज बोला थोड़ा धमाकेदार और थोड़ा कंटेंट शूट करने के लिए। लेट्स सी, देखते कैसा साउंड आता है। गैरेज पे जाके आपको क्लिप्स दिखाते हैं। तो गाइस गैरेज पे आ गए हम लोग, देखते हैं कैसा क्या साउंड आता है इसका एग्जॉस्ट निकालने के बाद। लेट्स सी, फर्स्ट एक्सपीरियंस है। पापा तो मना ही कर रहे थे इसके लिए, बट मैं ही बोला यार एक बार बस कंटेंट शूट करना दिवाली के दिन, कैसे थोड़े पटाखे भी बच जाएंगे और वेट भी कम हो जाएगा। देखते हैं क्या फ़र्क आता है। बाकी अभी कुछ स्पेशल कंटेंट्स हैं नहीं मेरे पास, क्योंकि अभी गाइस 27 को अपना होने वाला है टूर। वो डिले भी हो सकता है, वैसे मोस्ट प्रोबेबली 27 को ही है। देखते हैं। अब मेरा काम मैं करके करूँगा। पूछ रहे इसमें किक नहीं दिया है। मैं बोला 650 सीसी में अगर किक दे दी है ना, पैर ही नहीं बचेगा एक किक मारने के बाद। वैसे भी अब तो 200 सीसी में बैटरी वीक हो गई तो खत्म फिर। स्टार्ट कर पाऊँ नहीं, वो धक्का मार के फिर चालू करना पड़ेगा। नहीं होता है। नहीं हो जाएगा। सेकंड गियर में डाल के होता है, धक्का मारने वाला मजबूत होता है। मजबूत हो तो ना। हाँ तेरे साथ में धक्का मारने अकेले से तो नहीं होगा। तेरे हाथ में तो पहले से आधे मैं तो इसको चलाऊं ही नहीं। शादी बुलेट नहीं चलाता जल्दी। कौन पैर तोड़ेगा? एक बार है ना मालूम है, 1-1.5 महीना बैठा था मैं। कितना भारी है भाई? निकल गया अपना गाड़ी का साइलेंसर, बहुत भारी है, एक हाथ से नहीं उठ रहा है। रखते हैं अब इसको, देखते साउंड कैसा आता है। एक साइड का एग्जॉस्ट निकल गया है, दूसरे साइड का चालू है। जल्दी से अंकल ख़त्म करे तो आवाज़ सुनाते हैं सबको। क्या बोलते हो अंकल, और कितना टाइम? बस 5 मिनट। 5 मिनट क्या, 2 मिनट में कर दोगे आप तो भाई निकल गया अपना एग्जॉस्ट। देखते हैं इसको कोल्ड स्टार्ट देके कैसा साउंड आता है। इसका साउंड आइडल पे है, देखते हुए क्रैप देखें। अब मिलेगा ब्रो असली रिएक्शन। भाई क्या पटाखे मार रही है भाई, कोड 60 ट्यूनिंग के बिना ही। क्या ही पटाखे इसके। गाड़ी के अंदर जितना भी बैक प्रेशर रहता है सब खत्म हो गया। गाड़ी का थ्रॉटल रिस्पॉन्स थोड़ा सा बढ़ गया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, बट फील तो होता है भाई। गाड़ी स्मूथ फील हो रही है कि जो बैक प्रेशर नहीं है इसमें। 5-10% टॉर्क, 5% तो टॉर्क में इंक्रीमेंट तो आया ही होगा। देखते हैं मम्मी क्या बोलती है अपनी। ओए आवाज़ सुनो गाड़ी का। हाँ इधर आओ, दिखाता हूँ, सुनाता हूँ। रिएक्शन लेने आया हूँ आपका। सीरियल इम्पोर्टेंट है। आओ आओ, देखते गाइस मम्मी का क्या रिएक्शन रहता है। ये देखो साइलेंसर खत्म। क्या ही रिएक्शन है लेकिन लोगों का इधर पे। ये जो वो लड़कियाँ यार, इन लोग डर गई भाई। भाई भाई क्या पटाखे मार रही है गाड़ी, क्या ही पटाखे मार रही है। यही रीज़न है भाई पेट्रोल जल्दी ख़त्म होने का। छोटे छोटे जगह पे जो अपन खींचते हैं एग्जॉस्ट के चक्कर में।
5-6 हज़ार RPM तो वो मज़ा नहीं है। साउंड तो है भाई, नो डाउट। अगर आपको बहुत ज़्यादा लाउड साउंड पसंद है उसके लिए तो है। पब्लिक में ऐसे रिएक्शन चाहिए उसके लिए तो बहुत सही है। और ये पटाखे जो रुक रुक के मार रहे हैं ना भाई, क्रैकल्स जो आ रहे हैं भाई, पॉप्स एंड बैंग्स। ठीक है, बोट 6 ऑब्वियसली वो तो बहुत बेटर देता है, बट इसमें भाई विदाउट बोट 6 सिर्फ एग्जॉस्ट निकालने पे ये इतनी पटाखे दे। जब इसका स्टॉक एग्जॉस्ट था फिर भी मारती थी पटाखे वो, लेकिन जो गाड़ी चला रहा है जो पीछे बैठा उसी को सिर्फ आता था, बाकी किसी को नहीं आएगा, क्योंकि भाई काफ़ी मफल्ड होके आता था साउंड, डिफ्यूज होके आता था। इसमें पूरा फ्री फ्लो। यहाँ पे छोटा था भाई, पटाखे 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 क्या स्मूथ, मतलब ठीक है थ्रॉटल वायर में ऐसा कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन ऐसा जो ऐसा दे रहे तो गाड़ी पे फील आ रहा है भाई, गाड़ी स्मूथ तो हुई है। वो एयर प्रेशर एकदम फील हो रहा है कि भाई मिलता है एयर प्रेशर का। भाई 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 मैक्स आरपीएम पे ले गया था। मैक्स आरपीएम पे जब भाई अपन नीचे उतरते ना, क्या ही पटाखे दिखती गाड़ी, क्या ही पटाखे दिखती। चलो एक छोटा सा रन था ये, बस करता है वो। खतरनाक साउंड भाई, नो डाउट भाई। इंजॉय तो करोगे तुम लोग भाई अगर एक बार, मतलब ठीक है ये अच्छा नहीं है, मैं प्रमोट नहीं करता इसको, बस मेरे अंदर एक चुल थी। गाड़ी का माइलेज बहुत अच्छा खासा ड्रॉप देखने मिलता है भाई, पावर में इंक्रीमेंट काफ़ी मिलता है क्योंकि बैक प्रेशर हट जाता है, लेकिन बैक प्रेशर हटा है तो उस हिसाब का एयर फ्लो नहीं मिलता गाड़ी को, उसके लिए अपने को परफॉर्मेंस एयर फिल्टर भी लगता है। ये मैं सिर्फ एक दिन के लिए कर रहा हूँ, मेरे को वैसे कंटेंट शूट करना था, एक टॉपिक चाहिए था बस वीडियो अपलोड करने के लिए, कुछ इंटरेस्टिंग कैचिंग था, क्योंकि GT भाई बेस्ट साउंड ट्विन सिलेंडर भाई के, ये तो नो डाउट भाई है। तो बिना एग्जॉस्ट के भी चला सकते, कोई सीन नहीं है, सब चलाते। मैं बहुतों को देखा हूँ जो कस्टम इसको एक्चुअल जो प्योर ऑथेंटिक कैफे रेसर में जो इसको कस्टमाइज़ करता है ना भाई, वो एग्जॉस्ट शॉप ही कर देता है, उसका डिफ़ॉल्ट पेन पाइप रहता है बस, और कुछ नहीं, लेजिट। बहुत देखे मैंने ऐसे कस्टम बाइक, मतलब वेबसाइट पे है, पेजेस पे ऐसे सामने, तो भाई मैं भी अपन ही बना ले अपना आने वाले 3-4 सालों में। अभी तो भाई अगले 1-2 साल तो उसको स्टॉक ही रखना है, मतलब सिर्फ मिनिमल चाहिए। आएगी गाड़ी तभी पंगा लेना पड़ेगा। आएगी आएगी, साला हमारे दोस्त लोग ऐसे है कि छोड़ते नहीं हमारे को। तो गाइस एग्जॉस्ट वापस लगा दिया हम लोग ने, हो गया जितना वीडियो बनाना था, इससे ज़्यादा करेंगे तो फिर पुलिस का फ़ाइन आएगा। तो गाइस लग चुका है एग्जॉस्ट वापस, देख लो भाई। उस चीज़ को प्रमोट नहीं करता हूँ मैं, क्योंकि भाई बहुत प्रॉब्लम देता है बाद में गाड़ी का इंजन। वो तो बस मुझे थोड़ा सा एक वीडियो बस निकालना था और फील करना था एक्चुअली में एग्जॉस्ट लगाने के बाद कैसा साउंड आएगा। क्या है कि अभी फ़िलहाल कोई प्लान है नहीं एग्जॉस्ट लगाने का, मे बी मेरे बर्थडे पे लगाऊं मैं। एक चीज़ है भाई, पीछे से बहुत ख़राब लग रही थी, अब मस्त लग रही है वापस का ओल्ड लुक, अगर एकदम साइलेंट हो गई है। चलो गाइस आज के लिए इतना ही, बाकी दिवाली के कुछ क्लिप्स डाल दूंगा रात को मैं अगर शूट करता हूँ तो।